हा दादा आपल्याला मदत लागणार होती बर बोला ना आपी आ, बर। बोलतो तो बोलतोय आवाज येत नाही तुमचा आवाज हॅलो हा बोला ना कुठून बोलत आहे मी जळगाव पारोडा गाव जिराडी आहे माझ बर नेमकं काय विषय झाला सांग मला विषय नेमका असं आहे की त्यांना तेन, पैसे लागत होते बर मग आम्ही त्यांना पैसे दिले की घेऊन जा बुवा मग ते व्याजाशी मागत होते आम्ही बोललो व्याज नका द्या दवाखान्याच काम आहे आमचे पैसे आम्हाला परत करा बर मग आम्ही व्याज बी घेतले नाही पण ते नुसतं फोन बी उचलत नाही माझे नंबर ब्लॅक लिस्ट मध्ये टाकला आज देतो उद्या देतो आणि निश्चित सांगतोय तुझे पैसे असे पैसे तीन हजार हजारे पाचशे हजारे असं सांगत आहे अच्छा म्हणजे तुम्ही उसने पैसे दिलेले का हो हो बोलता सकत, बोलता जित, जित बोलता ते बोलतात व्याज सगळं दिलं आम्ही बोलतोय व्याज बी नको देऊ आमची आमची जितके दिले तितकेच देऊन द्या बर तरी बोलतोय चार हजार घेऊन गे पाच हजार घेऊन गे असं सांगत आहे तुमचे कशाचे पैसे तुम्हाला काय करायचे ते करून घ्या अच्छा म्हणजे उसने दिले तो कोण नातेवाईक होता की असंच नाही नातेवाईक नाही आपला आपल्या आपले म्हणजे शेतात राहतात ते अच्छा हा माफी दिले त्यांना की भाऊ गरीब लोक आहे बुवा अच्छा, का, का, ओ, हो, हो, दे अच्छा, अच्छा अच्छा म्हणजे तुमच्या शेतामध्ये राहतात काम वगैरे करत हो कामगार करतात ते मग आज त्यांचे चांगलं म्हणजे पैसे देत नाही मग आमच्याच शेतात जो माणूस राहत होता ना मग त्यांच्या जेवढून घेतलंय त्यांच्या जेवढे आमचं नाव सांगून दिलेलं आहे अच्छा अच्छा मग तो पैसे देत नाही आज जो तो उद्या माझ्या नंबर ब्लॅक लिस्ट मध्ये टाकून दिलाय तुला जे करायचे असेल ते कर म्हणे बर ते प्रॉपर व्यक्ती कुठले आहेत ते सापूर दोना दोना। सापुरा सेंदवाच जेवड सापुराच आहे ते मग आम्ही बोलतो पैसे देऊन द्या अच्छा अच्छा असं विषय का वीस हजार रुपये आहेत का हो वीस हजार रुपये त्या त्यांना बोलतो आम्हाला व्याज बी नको देऊ बारा महिने झाले आमचे आमचे मुद्दल तरी देऊन द्या बर कोणाच्या नावाने दिलेत पैसे नाव सांगा मला नाव बिर्ला पूर्ण नाव बिर्ला लाकड्या पावरा बिर्ला लाकड्या पावरा हॅलो हॅलो आवाज येत नाही का दादा हा नाव सांगा ना मला बिर्ला काय पावरा पावरा हा पावरा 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 ना हो अच्छा आणि त्या समोरच्या व्यक्तीचं नाव त्याचे नाव बाला खिलाडी पावरा बाला खिलाडी घेतलेले पावरा म्हणजे ते काही नातेवाईक आहेत का सरने नातेवाईक त्यांची नातेवाईक

हेलो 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 हाँ पप्पा का हाँ पप्पा का बोल रहे होता है तुमसे कौन पप्पा है का तुमसे बाला पौरा हाँ देन देन जगड़ो वो खेत में गया है मराठी नहीं है इसका तुम्हारा ना नहीं बोलो तुम्हें कौन बोलता है मैं बाला का छोरा छोरा बोल रहा है क्या अच्छा अच्छा उनको बोल साहब ने कॉल किया था टाइगर रूप का साहब है उसने कॉल किया था कॉल करने को बोला हाँ कौन है मैं विशाल गुर्जर बात कर रहा हूँ टाइगर रूप से हम्म कॉल करने को बोलो कॉल किया था मैं तो लहान मुल है ना कॉल उचल हो बोल तो वडिल शेता मध्य गे कॉल बैक कर नहीं सर तिथे जो लहान मुला जोड़ फोन देता बरं सगळं ठीक आहे मी थोड्या दिवशी कॉल करतो त्यांना हो कर हो लावा मला त्यांच्या सोबत बोललो का तुम्हाला करतो कॉल सर तेवढी मदत करा सर आहे करू करू पण बोलणं झालं पाहिजे ना त्या लहान मुलाला काही बोलून काही चालणार नाही ना त्याला काही माहिती नाही यामधलं हो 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 नाही त्याला जर सांगितलं ना तुझ्या वडील जोर जो लगेच नाही अच्छा हो लड़के से तुमने पैसा लिया था ना बीस हजार क्या मैटर है उसका तुम बाला बोल रहे हो ना हम हाँ वो बिरला का जानते हो क्या बिरला बी, बिरला नहीं जानता यार बिरला लड़कू पावरा नहीं नहीं क्यों बिरला कौन सा बोल रहे तुम मेरे को नहीं मालूम है जिसके खेत में रहते थे और कुछ हॉस्पिटल की जरूरत थी तो बीस हजार लिया था ना किसके से बिरला से लिए थे ना तुमने तुम वाला खिलाड़ी पौरा बोल रहे हो ना हाँ और ये बिरला लड़को पौरा को नहीं जानते क्या उन, उनके खेत में तुम रहते थे ना हाँ हाँ उ, हाँ हाँ तो फिर कैसे बोले तुम नहीं जानते तो बिरला तुम बोलो ना तो क्या हो गया तो वो पैसे का क्या मैटर है वो लड़के का कॉल आया बोले पैसा लिया और पैसा नहीं दे रहा नंबर भी ब्लॉक में डाला है हाँ तो सर वो तो सत्रह हजार रूपए दे दिया था तीन हजार रूपए बाकी है अच्छा हाँ सत्रह हजार रूपए दिया कैसा दिया कैश में या फोन पे गूगल पे नहीं कैश दिया था कैश दिया था वो तो लड़का बोल हाँ। रहा है चार हजार लो पाँच हजार लो और पैसा देने का नाम ही नहीं ले रहा वो सर मेरे को क्या गाली मार रहा था करके मैंने बोला कि पैसे की बात है तो मैं पैसे देने की बोल रहा था तो उसने क्या बोले कि तेरी माँ की चूत तेरी बहन की चूत बोले यार सर अच्छा ठीक है वो तुम मजदूरी करते हो क्या हेलो हेलो हाँ तुम काम क्या मजदूरी करते हो क्या हाँ मजदूरी सर काम करता ना अच्छा ठीक है मेरे इंसान के नाते बताओ कितना पैसा बचा है लड़के का आ, अभी हमारा जो तीन हजार रूपए बाकी है उसको देने को तीन हजार रूपए और बीस हजार कैसा बोल रहे हैं तो उसको सामने लाना न सरना वो तो बोल रहा है मैं जाके भी आया फिर भी तुम पैसा नहीं दे रहे हो और कॉल करने को वो लड़का कॉल तो करते तो तुमने नंबर ब्लॉक में डाला है है ऐसा बोल बोल रहा रहा था तो वो, वो पूरा लेकिन मेरे को एक बात बताओ तुमने सत्रह हजार रूपए दिया बराबर तुम्हारे साथ में कोई था क्या उस वक्त नहीं लेडीज है ना मेरी घर वाली भी है ना सामने अच्छा ऐसा क्या हाँ ठीक है कितने तारीख को दिया था हम ये तो सर तारीख मेरे को नहीं याद है पर हमने ये चुनाव के बारे में गया कि नहीं घर पे अच्छा कौन सा चुनाव ये मोदी का चुनाव था ना इलेक्शन बड़ा वाला आँ. जब घर गए थे तो मैंने नौ हजार रूपए लेके आया घर से वो खेती रख के दिया मैंने पैसे अच्छा हाँ ठीक है मैं क्या बोलता हूँ हाँ. देखो ना पैसा तुमको पहुंचेगा ना उनको पहुंचेगा एक हाँ। दिन सबको जाने का है किसी का पैसा रख के किसी का भला नहीं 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 मे, मेरी बात सुनो मेरे को कभी ब्लैक में डाल दे रहे, तुम तो माँ की गाली भी मारने ला, मे, में अच्छा शर्म क्या बोलता हूँ तुमको हाँ। इंसानियत के नाते जितना हाँ। पैसा होगा ना लड़के का वो दे दो इंसानियत के नाते थोड़ा थोड़ा करके लेकिन उसने गाली फिर दिया ना तो मेरे को बता मैं उनको घोड़ा लगाऊ ठीक है हाँ ठीक है सर ईशान के नाते उनका पैसा मैं उधर गया हूँ सर अबे क्या मेरे को एक हेलो हेलो हाँ बोलो ना हाँ एक महीना में वो घर आऊंगा तो मैं उसको बोलना तेरे पैसे तूने किसको क्या कर रहा तू गाली मार रहा था क्या बोलना तो उसको सर ठीक है अभी किधर हो तुम मैं इधर गया हूँ सर कि ये महाराष्ट्र में आगे ये वो गांव में गया मैं ठीक है महाराष्ट्र में भी महाराष्ट्र से बोल रहा हूँ महाराष्ट्र में, में किधर रहते तुम कि महाराष्ट्र से मैं इधर पीपल गांव तरफ हूँ पीपल गांव क्या ठीक है आ, उनको भी कोई तकलीफ होना तो मेरे को कॉल करना है मेरा पर्सनल नंबर है लेकिन वो लड़की का क्या मैटर है ना सॉल्व करना हाँ हाँ चलेगा ठीक है I <sweak>